पंजाब में गाय भैंसों के बाद घरों में पाले जाने वाले कीमती परिंदों को नंबर प्लेट्स लगाई जाएंगी। ग्रीन पाकिस्तान के नाम से शुरू होने वाली इस स्कीम का मकसद परिंदों की नस्ल, तादाद, आदात और इनकी वैक्सीनेशन का रिकॉर्ड रखना है। महकमा जंगली हयात ने मंसूबे के लिए 2 करोड़ 84 लाख रुपए का PC1 तैयार करके मंजूरी के लिए भेज दिया है, जिसके बाद परिंदों को खुसूसी नंबर लगाने का अमल शुरू हो जाएगा। कैमरामैन ज़िशान हैदर के साथ सैफुल्लाह चीमा, डॉन न्यूज़, लाहौर।